Alright guys, yeah, I got ready. You can see it. Guys, हम पहुंच चुके हैं. Let's go inside. Guys, अब ना यहाँ पे आग चलने लगी है. अब हम निकल रहे हैं and I will see you guys. Assalamualaikum everyone. What's up? How are you all? I hope you all are doing amazing. Welcome back to my channel. Welcome back to my another vlog. Alright guys, today's vlog is bonfire night. ठीक है, आज मेरे कॉलेज की दूसरी ब्रांच में, लाहौर वाली ब्रांच में हो रहा है bonfire. आप लोगों को दिखाऊंगी how we celebrate, how we enjoy while going, while coming. ठीक है, मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाऊंगी कि हम जाते हुए किस तरह enjoy करते हैं, आते हुए किस तरह enjoy करते हैं. So still hold on, subscribe my channel. What are you waiting for? Subscribe करके घंटी को दबा लो, like करो, comment करो, share करो and watch this vlog till end. Alright guys, अभी किसी ने कुछ ये है कि I'm about to get ready. ठीक है, फटाफट से हमें लेना है शावर. उसके बाद मैं कपड़े पहन के तैयार शार होके I will show you guys what's my look today. So फटाफट से इस vlog को अभी लाइक करो. अब मैं आप लोगों से मिलती हूँ तैयार शार होने के बाद. इसने अभी भी सफाई की और अभी भी से सब कुछ इसे दोबारा बेड के ऊपर रख दिया. इसने ना पहुँचना था 1:30 पे. 1:30 से ज़्यादा टाइम हो गया. ये देखो ये सारी चीज़ें. क्या कह रही हो? 1:30 पे नहीं जाना था. 2 बजे का टाइम है. 2 बजे का टाइम है. आपने कहा था 1:30 पे घर से नहीं करना. आहो. Alright guys, yeah, I got ready. You can see this as my look. वहाँ पहुँच के मैं आप लोगों को दिखाऊंगी फाइनल लुक. अभी guys ऐसे कि this is my look. This is how makeup look likes. मुझे लग रहा है फाउंडेशन ना थोड़ी सी ज़्यादा होगी बट इट्स ओके. ठीक है, अंदर में दोस्त की कॉल आ रही है. गाइस वेट. गाइस दिस इज माय लुक एंड ये है मेरा. दिस इज माय स्वेटर. ठीक है, इसके ऊपर हार्ट शेप बना है एंड दिस इज माय नेकलेस. पता नहीं अभी तुम लोगों को ठीक नजर आ रहा होगा कि नहीं, लेकिन अब बस निकलते हैं एंड देन आई विल शो यू गाइस. आप रोशनी वाली पड़ी है बस. ऑलराइट गाइस, मैं यहाँ पहुँच चुकी थी बस में. ठीक है, अब हम जा रहे हैं अपनी असल लोकेशन लेने. तो मैं आप लोगों को मिलती हूँ वहाँ पहुँच के. जा रहे हैं Alright guys, अब हम पहुंच चुके हैं. ठीक है, ये कॉलेज है. Let's go inside and I will show you next. देखते हैं क्या हो रहा है. कॉलेज पहुंच चुके थे. हमारी वो होगी ग्रुप फोटो क्लिक. देन आई विल शो यू गाइस. गाइस यहाँ पे अभी सारा सेटअप हो रहा है bonfire. Alright guys, इधर उन्होंने कहा है कि लड्डू पेटियाँ. वो क्या होता है? अच्छा. Alright guys, इधर लड्डू पेटियाँ खाई जा रही हैं. हाय बोल दो. हाँ चलो मुंह में डालो. चल मुझे भी दे देख. थैंक यू. चलो स्टार्ट. आग चलने लगी है और मैं आप लोगों को दिखाती हूँ. ठीक है, आई विल मेक अ प्रॉपर वीडियो. ऑलराइट गाइज, अभी कुछ हुई है ब्रेक. ठीक है, अब वो तुम लोगों को पता है अजानों का टाइम मगरिब की, तो थोड़ी सी ब्रेक हुई है. इससे तुम लोगों को पीछे थोड़ा सा गानों की आवाज़ नहीं आ रही होगी. ठीक है, वो पढ़ते हैं नमाज वगैरह और उसके बाद फिर नेक्स्ट में आप लोगों को दोबारा मिलती हूँ.
गाइस ऐसे ना सारी जो लकड़ी है ना वो बिखरी जा रही है, तुम लोग देख सकते हो। बट गाइस यहाँ पे एक जो नमाज है वो पढ़ ली थी, ठीक है। उसके बाद अब हम दूसरी दफ़ा आए हैं लड्डू, ये लड्डू पेठियाँ वाले अंकल के पास, ठीक है। अंकल एक और दे दें, 2 और, तुमने भी खाना है ना? हाँ अंकल 2 और दे दें। पकड़ो दर्शा। ठीक है, अब आप खाना खाते हैं और मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि मेन्यू में क्या है। थैंक यू। और गाइस यहाँ पे खाना वगैरह भी खा लिए, ठीक है। अब यहाँ पे इसके साथ साथ हमारा बॉनफायर एंड हो रहा है, ठीक है। जब एंड होगा उसके बाद जो शेखुपुरा से जो लाहौर से शेखुपुरा तक का सफर है वो भी मैं आप लोगों को ब्लॉग में दिखाऊंगा। विदाउट शुगर। वो कुछ करो, वो भी चाय नहीं पी रही। क्या करूं? मजा आया ना? बहुत ज्यादा, बहुत मजा आया। बस कर दो। ऑलराइट गाइस, यहाँ पे खाना वगैरह भी हो गया है, ठीक है। उसके अलावा हर चीज़ हो गई, सॉन्ग्स, मज़े, चिल, एवरीथिंग इज डन, ठीक है। तुम लोग देख सकते हो ये वो जो होता है जो पावर बैंक है वो लगा के मैं व्लॉग कर रही हूँ। मैंने कहा व्लॉग में नहीं मिस होना चाहिए। माय फ़ोन वाज ऑलमोस्ट डेड, ठीक है। मैंने कहा नहीं पावर बैंक लगा के व्लॉग करती हूँ, ठीक है। अब हम बस निकलने लगे हैं, फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ जब निकलते हैं। गाइस अब हम निकल रहे हैं एंड आई विल सी यू गाइस। वो भाई हमारी बस खड़ी है, निकल रहे हैं बस हम। बट गाइस अब हम गाड़ी में आ चुके थे, ठीक है। निकल रहे हैं घर की तरफ। कर ली फोन देना शानदार से मेरा फोन दे और मस्त आगे दे इधर मेकअप रिफ्रेश हो रहा है, ला दिता गया है। मतलब वाइब्स करके देखो क्लीन चल ही नहीं रही। वो थैंक यू। हाँ वेला नहीं बिजनेस चल रहे हैं भाई। मैंने कहा मान में टैंकर चल रहे हैं तुम्हारे। अल्लाह हाफिज। हाँ एक भरा बाहर तुर गया तो जिंदगी हराम हो गई। ऑलराइट गाइस, अपना मैं घर आ चुकी हूँ। तुम लोग को मेरा अच्छा लग रहा होगा, मैं बहुत थक चुकी हूँ। मैंने अपना मुंह धोया, मैंने अपना मेकअप साफ किया है और ना बस अब मैंने कहा बस अब सोती हूँ, साथ साथ व्लॉग एंड करती हूँ। अगर आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करें, सब्सक्राइब कर दें। अब मैं लगी हूँ सोने। आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर।